योगा कर रही है भाई जेसीबी भाई। वहाँ ले चलो ना जहाँ पे बनती है मशीन, मतलब बनते बनते पूरी कंप्लीट हो गई है। देखो वहाँ पे खाली था, जो एक कहता कर लो। लेन से अपने आप चल रही है गाड़ी। तो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू आवर चैनल यार, मैन ऑन ब्लॉग्स। कैसे हो आप सब लोग? होपफुली बढ़िया ही हो गए। हेलो बोलो। हेलो। आप भी बोलो। तो भाई अभी जा रहे हैं यार फैमिली डे, मतलब मेरे पापा के ऑफिस में फैमिली डे होता है साल में एक बार, 2 साल बाद हो रहा है वैसे तो फैमिली डे। जेसीबी में है तो पूरा दिखाएंगे, पूरी जेसीबी घुमाएंगे आपको। फंक्शन होता है, मतलब फैमिली का ही फंक्शन होता है, जैसे इनके गेम्स वगैरह भी होते हैं बच्चों के, लेकिन लेट हो गए हैं शायद थोड़ा। बाकी दिखाते हैं जैसे कि होगा। ये देखो हमारा क्यूट सा सबसे छोटा भाई है पूरे खानदान का, और मैं सबसे बड़ा। क्या नाम है आपका? मेरा नाम है किट। आपको तो अपना नाम ही नहीं पता। उज्जवल गाइस। आप दादू पास रहना। क्यों? मेरे पास जाना है? हाँ। मैं तो कहीं और जा रहा हूँ, कॉलेज जा रहा हूँ। माँ जी नहीं जा रही। माँ जी भी जा रही है, आप नहीं जा रहे? पहले पुच्ची करो। तो भाई निकल पड़े हैं, ये देखो। हेलो बोलो। हेलो। पीछे बच्चे, ये देखो ये रहा। अभी यहीं जा रहे हैं, पहुंच जाएंगे 10-15 मिनट में, दिखाते हैं आपको। भाई देखो अभी एंट्री हो गए हैं, पूरा पीछे कितना बड़ा हेडक्वार्टर्स है इसका, दिखाता हूँ पूरा ही उधर तक। पीछे शायद आवाज़ भी आ रही होगी। तो भाई पहले खाना पीना हो जाए, थोड़ा खाना पीना कर रहे हैं। ये देखो इसे, जाओ जाओ। भाई डर रहा है इससे, जाओ। अरे कुछ नहीं कहेंगे, आओ। सो गाइस दिस इज रिसेप्शन ऑफ जेसीबी हेडक्वार्टर्स। मतलब इधर मतलब जेसीबी एक ब्रांड है तो उसके प्रोडक्ट्स भी हैं भाई, मतलब पापा लाते हैं बचपन से ही, टी शर्ट्स वी शर्ट्स पूरे सब कुछ बनाता है जेसीबी। जैकेट्स हो गया, बैग्स, पावर बैंक्स, हेडफोन्स मेरे पे भी हैं जेसीबी के वाले हेडफोन्स मेरे पे भी हैं, बहुत अच्छी क्वालिटी के बच्चों के। ये ब्रांड मतलब प्रॉपर, ये इंडिया में इतना वो फैंसी नहीं है, लेकिन बाहर जैसे यूके का ब्रांड है तो यूके में मतलब लोग यूज़ भी करते हैं। ये जेसी ब्रांडफोर्ड जो इसकी फुल फॉर्म है। बाकी भी दिखाते हैं आपको। छोटा सा इनका डिस्प्ले में प्रोडक्ट्स के लिए डिस्प्ले बनाता है। और ये है भाई जेसीबी बल्लभगढ़ का मॉडल, और इतना बड़ा है ये। और ये है हाँ, जो ये वडोदरा में नया खुला है ना प्लांट, ये नया प्लांट खुला है वडोदरा में, उसका है और एक्सपोर्ट। अच्छा, ज़्यादा बड़ा तो ये वाला है, बल्लभगढ़ वाला। ये शायद इंडिया का सबसे बड़ा प्लांट है ना। जनसेट है, सीएनजी चलता है। जनसेट क्या होता है? जनरेटर। अच्छा जनरेटर, सीएनजी का जनरेटर। अच्छा, इसका पीछे है प्लांट। बाकी अंदर का वहाँ ले चलो ना जहाँ पे बनती है मशीन। चलो वहाँ चलेंगे जहाँ मशीन्स बनती है। तो भाई जेसीबी अपने टूल्स भी बनाती है, ये टूल सेक्शन है। ये जो टूल्स रिक्वायरमेंट होती है कंस्ट्रक्शन वगैरह के लिए। अब आगे हैं प्रोडक्शन में, यहाँ मार्केटिंग था सारा अंदर, अब ये सारा प्रोडक्शन है। तो सबसे पहला गाइस ये प्रोसेस होता है, मतलब ये पार्ट्स पहले से यहीं से आते हैं और वेल्डिंग होती है हाथों से, मतलब जो छोटे छोटे वेल्डिंग, टैकिंग बोलते हैं, मतलब जो रोबोट नहीं कर सकता वो यहाँ होती है। और फिर उसके बाद आगे जाती है रोबोट का जो प्रोसेस शुरू होता है, जो हम पहला प्रोसेस है टैकिंग का। मतलब ये टैकिंग का सबसे पहला प्रोसेस है, प्री वेल्ड है ना। हाँ, उसके बाद जाता है रोबोट पे, रोबोट करता ये है होता फिर। है पोस्ट वेल्ड। मतलब बहुत लंबा प्रोसेस है। बहुत लोग काम कर रहे होते हैं, जब काम कर रहे होते हैं ना, हाँ पूरी कंपनी में बिल्कुल ऐसे लाइट जल रही होती है पूरी। अच्छा, अभी अंधेरा है, हाँ है। अभी थोड़ा थोड़ा डार्क है। तो जब वेल्डिंग होती है तो क्या होता है? अच्छा रोशनी। सर एंथनी बैंफोर्ड जो कंपनी के मालिक है। सर एंथनी Innovation started this business, it's our lifeblood. Okay. ग्रेट लाइन्स। भाई अभी आ गए पेंट सेक्शन में, यहाँ पे मतलब वेल्डो के पेंट जाता है भाई, जो येलो रंग होता है जेसीबी का, यहाँ पेंट होता है, लिखा पेंट शॉप।
ये अब मोटा मोटा अब आप लोगों को समझ आएगा। पहले ये इंजन से एक्सेल ज्वाइन हुआ, फिर उसके बाद इस पे ड्रॉप हुआ, मेन फ्रेम इस पे ज्वाइन हो गया, और ये और पीछे से जॉइंट हो गया। मतलब और अगला स्टेप है ये देखो, ये सारे होजल्स लग गए इसके अंदर, हाँ और ऊपर वायरिंग ये वगैरह, जो हाइड्रोलिक का एरिया ये सारा हो गया। हाँ ठीक है, मैं समझाता हूँ। ठीक है, आगे आगे करके इसमें फिल हुआ ये, हाँ ये होती गई, एक्सेल जुड़ गया इसके अंदर, और ये एरिया सारा ये आपका रेडिएटर लग गया। हाँ रेडिएटर लग गया स्टेप में। अब ये देखो ये लग गए, फुट लग गए, अगले स्टेप में फुट लग गए। ये देखो ये टंकी लग गई, हाँ टंकी पीछे लग गई, टंकी ठीक नहीं है। थी। उसके बाद धीरे धीरे होते होते गाड़ी के अंदर आपके इसमें लीवर्स वगैरह लग गए, और ये जुड़ गया फ्रंट एक्सेल। अच्छा फ्रंट एक्सेल जुड़ा। 4x2 है ये। अच्छा अगले स्टेप में मतलब बनते बनते पूरी कंप्लीट हो गई है। देखो वहाँ पे खाली था, कैबिन ड्रॉप हुआ, ये ऊपर छत लग गई इसमें, कैबिन वो भी कर सकती है। हाँ और अब यहाँ टायर भी लग गए। तो करते करते बनने वाली अपनी मशीन। इससे टायर रहता है। अच्छा और यहाँ पे अपनी हो गई फाइनल स्टेप। यहाँ से फिर ये बाहर में निकलेगी बहुत गाड़ी। स्टेप थे भाई, कम से कम नहीं तो यहाँ से बाहर 20-25 स्टेप। जाएगी। हाँ अपने आप बंदा चला के लाएगा। ये यहाँ से ड्रॉप होके ये गाड़ी बाहर निकल जाएगी। अब आगे भाई बाहर वापस से, और अभी तो मतलब जो भी हम घूमे आधा हेडक्वार्टर्स होगा। ये बहुत बड़ा हेडक्वार्टर है, थक जाएगा बंदा, पर हाँ बड़े बड़े स्टेप्स तो दिखाई दिए। अभी फोटो वोटो खिंचवाते हैं ऐसे सब। बचपन में मेरे को याद है, बचपन से ही आ रहे हैं हम, बहुत जिद करते थे पापा ऊपर बैठाओ फोटो खिंचवा। सिर्फ एसी बिल्डिंग में गए थे गाइज, और अभी मतलब वहाँ पे पीछे और उसके पीछे मतलब बहुत कुछ है भाई, बंदा थक जाए। थोड़ा एंजॉयमेंट कर लेते हैं। तो भाई इस भाई के लिए बहुत दुख हो रहा है यार, धूप में खड़ा कर रखा ही हूँ। भाई बोर नहीं हो जाते खड़े खड़े? बात भी ना कर रहा भाई है। ये है भाई होगा जेसीबी से योगा कर रही है भाई जेसीबी। अब बहुत मुश्किल है, एक्सरसाइज होने वाली है। एंड गो। एंड होल्ड फॉर 5 सेकेंड। 5 4 3 2 1 एंड गो। चलो देखते हैं कपालभाति कैसे होती है। ऑन द काउंट ऑफ हम 10 सेकेंड्स तक कपालभाति करेंगे। ऑन द काउंट ऑफ 3 2 1 एंड गो। 1 2 3 4 5 6 and down. चलाओ ना नैनो से बाण रे, जान ले लो ना जान रे। गाइस ये सारी परफॉर्मेंसेस वगैरह हो रही हैं, एम्प्लॉइज वगैरह ही कर रहे हैं ये सारे ऑडियंस। पापा कह रहे हैं तू भी गा दे। The girl was bad. The girl was dangerous. Dangerous. The girl is so dangerous. कुछ करने वाले हैं तगड़ा सा, मेरे को एक्साइटमेंट हो रही है। और ये पीछे भाई लकी ड्रॉ वगैरह रखे हुए हैं, ये मिलेंगे। ये दीपा जी से मिलने जा रहा है भैया के गाने सुनने इतने से थे। दीपा जी परफॉर्म करेंगे अभी, बहुत जबरदस्त गाएंगे। डॉप शॉप बोल दो सब्सक्राइब टू मैन ऑन ब्लॉग्स। जो ये कहना कर लो। थैंक यू भाजी। भाई इसकी क्या बनाई है? तू है कहीं से मैच भी नहीं हो रहा। रोटी खा ली? ये भी मारेगा, देखते कितना आएगा। 00047 है। ये क्या कहाँ मार दिया रोहित? ये कहाँ मार है? ए फटीचर बोलो, ये बोलो डांस। ये people in the house. भाई अब निकल रहे हैं लकी ड्रॉ। 15वां प्राइज तो गीजर था, वो निकला नहीं हमारा। बाकी कभी निकलता भी नहीं हर साल, इसलिए बस ये एंड होता है इसका फैमिली डे का। दिखाता हूँ नंबर है 1034।
ऐसी पापा का है 88056 पर वो निकला ही ये नहीं मेरी आज है। तक। नेक्स्ट प्राइज जितेंद्र रावत। यही साइकिल, गीजर, टीवी, फ्रिज ये सब निकलता है भाई लकी ड्रॉ में। क्या करना है बाथरूम में? सुसु कर दो, इसमें ही कर दो। आपने तो डायपर पहना हुआ है। डायपर बताओ क्या होता है? कर दिया? वो तो निकला ही नहीं। कहाँ है सुसु? कहाँ है? नहीं है। अरे कितना बेशरम है भाई। पर वो डीप मनी नाच रहा है वो। अब तो सारे बच्चे ऊपर नाच रहे थे तो इसको भी ऊपर स्टेज पे बिठा दिया हमने। जाओ नाच लो। उसके ऊपर वो कूड़ा नीचे से उठा के वो ऊपर फेंक रहा है। उसको नीचे ही भेज दिया। नॉटी हो आप बहुत। क्यों करते हो ऐसी शरारत? मार पड़ेगी फिर। ये प्राइज है सिंपल मेंटेनेंस यूटिलिटी। कुछ करो, इधर भी करो। नेक्स्ट संतोष कुमार तैयार है। अब इधर करो, फोन सबको कर दो। पुच्ची फोन पे कर दो। The end. देखो गाइस, इस पे लेन असिस्ट अपने आप चल रही है गाड़ी, अपने आप स्टीयरिंग उड़ेगा अभी। ये देखो यो। तो भाई घर आ गए थे भाई। घर तो मतलब बहुत पहले आ गए थे। अब रात हो रही है, सोने का टाइम हो गया है। सोचा व्लॉग को एंड भी कर लें। जो भी आज अपना व्लॉग था जेसीबी का, फैमिली डे का। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो यार। और जो भी जेसीबी व्यूअर्स देख रहे हैं इस व्लॉग को, प्लीज़ यार आगे शेयर करो। छोटा सा भी आप, अगर आपको थोड़ा सा भी मेरा ये मेहनत अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आगे भी लोगों को थोड़ा शेयर करो और बताओ वीडियो के बारे में। और ऐसी नए नए वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो जो लोग नए हैं, और पहले की वीडियोज़ भी जाके देखो। और ये देखो भाई, ये भी बनवाया है तुम्हारे भाई ने आज त्रिशूल। वहीं पे बना था, बच्चे बना रहे थे, मैंने भी ऐसी। चलो खैर, और करते हैं भाई वीडियो को एंड। तो मिलते हैं जल्दी नई वीडियो के साथ। ओके, टाटा बाय, गुड नाइट, लव यू।